अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग्स बाय एफ के। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। लास्ट व्लॉग आप लोगों ने देखा दादा अबू के वापस आने का, और मैंने कहा था कि नेक्स्ट व्लॉग में मैं दिखाऊंगी कि हम लोगों ने जो है वेलकम किस तरह से किया, गिफ्ट अनबॉक्स किए, क्या किया हम लोगों ने। तो मैं वो व्लॉग लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। दादा अबू को हम लोगों ने रास्ते में कह दिया था कि आप 5 मिनट के लिए प्लीज़ नीचे रुकिएगा, हम लोगों ने कुछ करना है। मैंने पहले ही प्लेट्स में फ्लावर की पत्तियां जो है वो रख दी हुई थी, और जाकर मैंने सारे बच्चों वगैरह को पकड़ा दी और कहा कि फेंकने हैं। पहले हम लोगों ने जो है वो बाहर गली में ऊपर से फेंके, दैन फुफ्फो ने गैराज में खड़े होकर फेंके। और जैसे ही दादा अबू सहन वाली साइड पर आए तो जंगले से सारों ने जो है वो फ्लावर्स फेंके। वो और बात है कि वो उसके नीचे नहीं खड़े हुए। और घर आते ही सबसे पहले मुझे गिफ्ट मिला एक ब्लैक कलर की प्यारी सी तस्बीह का, जो कि दादा अबू ने कहा कि मैंने मक्का और मदीना यही तस्बीह पढ़ी, और मैंने वही सोच लिया था कि मैं घर जाकर तुम्हें दूंगा कि तुम पढ़ती हो, तो अब इस तस्बीह पर पढ़ा करो, जो कि बहुत ज़्यादा प्यारी थी और हैवी ब्लैक कलर में थी, तो एक्स्ट्रा प्यारी थी। बाद में हम लोगों ने खाना वगैरह खाया और सारे बातें करते रहे। रात हो गई। रात को हम लोग थक कर सारे सो गए थे। तकरीबन 12 सवा 12 हम लोग उठे दोबारा। गिफ्ट वगैरह अनबॉक्स किए, सारी चीज़ें निकाल कर रख ली, जानवाज वगैरह सारे देखे कि हम लोग जो है वो सुबह इनको पैक करेंगे। बस रात में ये देखा था कि कौन सी चीज़ किसकी है और किस तरह से देनी है। सुबह उठे तो फुप्पो ने आ रहा था, वो फुप्पो जो उम्रा करके आई थी, तो मैंने सुबह भी सारी प्लेट्स वगैरह जो है वो रख ली रेडी करके। कुछ स्टेयर्स में, कुछ रूम में, खुद मैं गैराज में खड़ी हो गई उनके ऊपर फेंकने के लिए। और जैसे ही फुप्पो लोग आए, मैंने जो है वो फूलों की पत्तियां फेंकना शुरू कर दी। और फिर उसके बाद फुप्पो के आने के बाद नाश्ता वगैरह हम लोगों ने किया, जिसकी मैंने वीडियोस नहीं बनाई। मैं यार व्लॉग बनाते बनाते अक्सर भूल जाती हूँ कि मैं व्लॉग बना रही थी। देन दोपहर में हम लोग बैठे आब जमज़म वगैरह और खजूरों वगैरह का सारा करने के लिए, पैकेट्स बनाने के लिए। पैकेट्स वगैरह हम लोग पहले ही सारे ले आए हुए थे। और फुप्पो यहाँ कर रही थी आब जमज़म की अनबॉक्सिंग। जो बोतल मिली थी वो, और हम लोगों ने आब जमज़म की जो बोतल्स पहले मंगवाई थी वो निकाल कर देख रहे थे कि किस तरह की थी। पर्सनली मुझे ये वाली बोतल्स अच्छी नहीं लगती। दूसरी जो बोतल्स होती हैं, जो स्ट्रेट होती हैं, वो वाली अच्छी लगती हैं। लेकिन अब आ गई थी यही, तो मैंने कहा कि चलो सही है, ये भी सही है। वैसे मैंने फुप्पो को बोल दिया था कि ये वाली इतनी अच्छी नहीं है, दूसरी अच्छी है। फिर हम लोगों ने जो है वो लाइन बना ली। फुप्पो बैठ के आब जमज़म डाल रही थी, बाकी सारे पास बैठे हुए थे और अपने अपने काम देख रहे थे। कोई बॉटल के कैप बंद कर रहा था, कोई सील लगा रहा था, कोई पानी डाल रहा था, कोई बोतलें खोल कर दे रहा था। मैं और मेरी कज़न जो है वो खजूरें पैकेट्स में डाल कर पैकेट्स अपने पास रख रहे थे और काउंट कर रहे थे कि कितने हैं और किसको देने हैं। ये भी हमारे ज़िम्मे था, क्योंकि हम लोग ये पैकेट्स बना रहे थे मोहल्ले में देने के लिए। जितने इर्द गिर्द के घर हैं सबको जो है देने के लिए ये वाले पैकेट्स बन रहे थे। और इन पैकेट्स में जो हम लोग बाहर देने के लिए बना रहे थे, इनमें चॉकलेट्स वगैरह नहीं डाल रहे थे, सिर्फ पानी और खजूरें वगैरह डाल रहे थे। काफ़ी सारे पैकेट्स हम लोगों ने बना लिए और हमने कहा कि जी ये बाहर दे आएँ। कज़न्स वगैरह जब वो बाहर देने चले गए तो मैंने निकाल ली फ्रीज़र से चॉकलेट्स, जो मैंने रात में ही निकाल कर रख दी थी। और हम लोगों ने बॉक्सेस पैक किए। हमारी बॉटल्स कुछ कम हो गई थी, इसलिए हम लोगों ने भाई को भेज कर दोबारा मंगवाई। और जो अब बॉटल्स आई थी उनके ऊपर स्टिकर नहीं लगे हुए थे आब जमज़म के, जबकि उन्होंने साथ दिए थे कि आप इसके ऊपर लगा लें। यहाँ पर मेरे भाई वगैरह बैठ के स्टिकर्स लगा रहे थे। जब मैं वीडियो बनाने लगी तो उसे स्टिकर ही सही तरीके से नहीं लगा। खैर हम लोगों ने जो है वो सारी चीज़ें वगैरह, सारे जानमाज, स्टोलर्स, जितनी भी चीज़ें थी सब हम लोगों ने पैक करके रख ली। जिसका किसका कौन सा शॉपर था वो भी, एवरीथिंग मैंने, फुप्पो लोगों ने, मम्मा ने, सब ने ही मिलकर हम लोगों ने पैक करके रख ली। कुछ जो दूर जाने थे वो अलहदा रख लिए, जो पास पास के लोगों के थे, जो हमारे थे, जो बहनों के थे, भाइयों के थे, वो सब पास रख लिए। और जो है इस तरह से हम लोगों ने सारी पैकिंग वगैरह कर ली। दिल था कि साथ ही अनबॉक्स करें, लेकिन हम लोगों ने साथ अनबॉक्स नहीं किया। हम लोगों ने कहा कि सारे अलहदा अपने अपने घर जाकर अनबॉक्स करें और बाद में बताएं कि रिएक्शंस कैसे कर। मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ कि हमारे पैकेट में क्या था। मुझे इतनी एक्साइटमेंट थी, जबकि पैक भी मैंने ही किया था। मुझे इस चीज़ की एक्साइटमेंट थी कि मैं इन सब के रिएक्शंस देखूँ, मतलब मम्मा के, भाइयों के, कि उनके रिएक्शंस किस तरह के। सबसे पहली चीज़ जो हमारे पास आई वो थी जी ये ट्रे और छोटे छोटे से ग्लास, जो बहुत प्यारे थे, जिनके ऊपर खाना काबा बना हुआ था। और ये ट्रे भी बहुत ज़्यादा प्यारी थी, गोल्डन कलर की थी, शाइन करी थी। देन उसके बाद हमारे पास आ जाती है जी तस्बीह, जो कि थी मेरे लिए गर्ल्स की। और देन हमारे पास आ गया सुरमा, इसमत सुरमा। दादा अबू इसको मतलब जाने से पहले ही बोल रहे थे कि मैंने ये वाला सुरमा जो है वो ज़रूर लेकर आना। देन लिपस्टिक और बॉयज़ के लिए तस्वीर। देन हम लोगों ने जो बॉक्स पैक किए थे जिसके अंदर हम लोगों ने चॉकलेट्स वगैरह रखी थी, वो बॉक्सेस हमारे जो करीबी रिश्तेदार थे सब उनके लिए थे। और जैसे ही वो बॉक्स मैं आपको दिखाने लगी, भाई ने बोला ये पकड़ो चॉकलेट, मैं भी खाता हूँ और आप भी खाओ। देन आगे जी खाके मदीना, जो हम लोगों ने स्पेशली कहकर मंगवाई थी,
कि हम लोग को खाके मदीना जो है चाहिए। उसके बाद आ गई जायनमाज़, जो कि जितने भी करीबी लोग थे सबके लिए एक एक जायनमाज़ था। कुछ इस तरह के थे, कुछ दूसरे वेलवेट के जो पहले आपने देखे थे, और ये वाले जो जायनमाज़ हैं इनके ऊपर पप्पो ने नफल वगैरह भी पड़े थे। दैन बैंगल्स आ गए, कड़े आ गए, जो कि 2 मेरे और 2 मम्मा के थे, वो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। एंड देन उसके बाद आ गया जी बैग। ये बैग देखने में काफ़ी ज़्यादा प्यारा है। जब मैंने खोला था तो मुझे बहुत अच्छा लगा था, बट ये की चेन सबसे ज़्यादा प्यारी गई, मुझे बहुत अच्छी लगी। इसके ऊपर जो पिक लगी है वो बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक लगती है, बहुत प्यारी है ये। देन उसके बाद आ जाता है जी भाइयों की वॉचेस आ गई। एक मेरे छोटे भाई की थी और एक बड़े भाई की। वो मुझसे बड़ा नहीं है, वैसे वो बड़ा है तो मैं उसको बड़ा भाई ही बोलती हूँ। उस दोनों के लिए वॉचेस आ गई। और देन उसके बाद आ गया जी परफ्यूम हमारा, जो कि मेरी पसंद का था। रात को जब हम लोग पैकिंग कर रहे थे तो पप्पो ने कहा कि मतलब तुम देख लो जौन सा तुम्हें अच्छा लगता है, जिसकी स्मेल तुम्हें ज़्यादा अच्छी लग रही है, जिसकी फ्रेगनेंस, तुम वो वाला रख लो। देन मुझे ये थोड़ा सा सही लगा, ऑल्दो क्योंकि ये ब्लैक था इसलिए, तो मैंने जो है ये रख लिया। साथ हमारे कज़न्स एक है फुप्पो की बेटी, उनके लिए हम लोगों ने ये वाला रखा। देन स्टॉलर्स वगैरह सारा कुछ आ गई। सारा कुछ दिखाने के बाद, देखने के बाद मैंने जो है वो अपना स्टॉलर वगैरह प्रेस कर लिया, गाउन प्रेस कर लिया, और एक और शॉपर निकाल कर रख लिया, क्योंकि मुझे जाना था अपनी फ्रेंड की तरफ, नोबिता के घर। और 2:45 हो चुके थे। भाई ने मुझे 3 बजे का टाइम दिया था कि 3 बजे तक रेडी हो जा। मैंने 2 ब्रेसलेट निकाल कर अपने हाथ में पहन लिए, जिनमें से सिर्फ एक मेरा था, ब्लैक वाला, और वाइट वाला जो है वो मेरी फ्रेंड का था। ये मैंने काफ़ी देर के मंगवा के रखे हुए, मैं जब उसके घर जाती थी लेकर जाना भूल जाती थी। आज जाने से पहले मैंने दोनों अपने हाथ में ही पहन लिए कि जाकर उसको दूँगी। जूते वगैरह सारा कुछ निकाल लिया, स्टॉलर वगैरह भी पहले ही प्रेस करके रख दिया था, शॉपर हर चीज़ मैंने निकाल कर रख दी थी। और मैं हूँ जो 3:01 पे बिल्कुल रेडी थी, सिवाय गाउन नहीं पहना था मैंने क्योंकि भाई भी आया नहीं था। उसके आते ही मैंने गाउन पहना और हम लोग पहुँच गए जी अपनी फ्रेंड की तरफ। जाते ही मैंने चीज़ें वहाँ पर रखी और आंटी ले आई खाने पीने का सामान। और जब भी मैं जाती हूँ मैं ये कहती हूँ प्लीज़ नहीं मंगवाया करिए, मुझसे नहीं खाया जाता, एम्बैरेसमेंट भी होती है, लेकिन वो मंगवाते हैं। फिर हम लोगों ने बनाई कुछ पिक्चर्स वगैरह अच्छी सी ब्रेसलेट की। और हम लोग को यार, हम लोग जब भी मिलते हैं ना, हम लोग पिक्चर्स नहीं बनाते, ये पता नहीं क्या है, मुझे ऐसा लगता है कि हमारी बहुत पिक्चर्स कम है। बाकी जितनी भी गर्ल्स फ्रेंड्स हैं वो सब बनाती है, हमारी नहीं है। हम लोग शाम में घर वापस आ गए और इस तरह हुआ दिन का इख्तिताम। आज के व्लॉग के लिए इतना ही, मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।